हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ हैं आस्था जी। जी मैम, क्या परेशानी थी आपको? मुझे बैक में लाइक लोअर बैक में पेन था कंसिस्टेंट सिटिंग के कारण। कब से था ये पेन आपको? 5-6 महीना से ज़्यादा हो गया। ठीक है, तो जैसे यहाँ आने से पहले आपने कोई ट्रीटमेंट लिया था कुछ? हाँ, मतलब बेसिक मेडिसिन लिया था मसल स्पैज़म के लिए ओके, और कुछ एक्सरसाइजेस करी थी। ठीक है। और क्या क्या करने में आपको परेशानी आती थी दैट टाइम? लाइक सिटिंग, बेसिकली प्रोलॉन्ग सिटिंग में और बेंड करने में, ज़्यादा वॉक करने में, ओके, ज़्यादा देर खड़े रहने में भी। ठीक है। जैसे यहाँ पे 7 सिटिंग्स हुई हैं, तो कैसा रिलीफ है, आप क्या बोलते हैं आप? मुझे आई लाइक आई एम वेरी सेटिस्फाइड। मुझे ऑलमोस्ट लाइक द पेन इज़ गॉन। थोड़ा सा अभी हल्का सा फील होता है, विच आई गेस एक्सरसाइज से वो भी ठीक हो ही जाएगा। ठीक है। सो जो जैसे आपका फर्स्ट कायरो हुआ था, उसके बाद में आपका कितना रिकवरी मिला था, कितना? मुझे उसके बाद ही 30-40% रिलीफ मिल गया था पेन से। ओके, ठीक है। यहाँ का पता कैसे चला था आपको? मैंने ही ओके, एक्चुअली रेसिडेंस है। ओके, ठीक है। चलिए, ओके, थैंक यू। थैंक यू सो मच।